Sabahat and welcome to my session. Okay, so I'm just going to go on different platforms and see who's live with me over there. And in the meantime, those of you who are watching, you can always let me know where you're logging from. Are you from Pakistan? Are you from abroad? Or are you from any other province or district of Pakistan? So, you know, you can just type in your comments till I be back. Till I'll be back, okay? And then you can tell me something about the topic. What do you think about the topic? Okay, so now I can see myself on other platforms as well, and I hope my voice is audible and there's not any kind of noise. So today's topic, it's really interesting. It's interesting from the point of view of parents, those parents who are, you know, most of the time they're searching for strategies and tips, how to, you know, groom their children, or how to nowadays growing up children, they have a lot of issues and problems, and it becomes difficult for parents to, you know, tackle them and deal with them. So today I have you know, brought with me certain insights and certain strategies which I apply on my own children, and they do work for me. And other parents, or if you are parents and if you want to apply those strategies, they are going to be equally beneficial for you too. Before starting, let me just go and check out. Okay. So, you know, another thing is that I want this session to be interactive for the simple reason that I know I can talk a lot and talk about different topics and different subjects, but I want you to be interactive as well and to come up with your own, analysis or whatever arguments you have regarding the topic. So you can, you know, write down your comments in the comment box and I'll look at them, and I'll interact with you, and if there's a question for me, I'll answer that question as well. So let's just start with our topic. So, okay. इंग्लिश मैंने बोल दी, अब मैं उर्दू में थोड़ी सी बात करती हूँ. देखिए, जब हम पेरेंटिंग की बात करते हैं ना, नाउ पेरेंटिंग इज़ नॉट समथिंग कि जो पेरेंट्स लर्न करते हैं. ऑब्वियसली देयर ह्यूमन बीइंग्स, और जिस तरीके से यूनिवर्सिटी एंड कॉलेजेस होते हैं फॉर डिफरेंट सब्जेक्ट्स, बट पेरेंटिंग जो है एक ऐसा आई वुड से डिपार्टमेंट है जिसके लिए कोई स्कूल या कॉलेज नहीं है, कोई यूनिवर्सिटी नहीं है. सो थ्रू trial, through experimentation, through, you know, employing different strategies, through looking at people, through looking, talking with like-minded people, that's how you come to learn about different strategies. And obviously har ek bacche ki different requirement hoti hai, but then there are certain things jo ki universal hoti hai. And as parents, when you are growing up as children, you observe these things from your parents. So when you become parents, so aap ye cheez dekhte hain, kyunki bahut dafa hota hai कि जब बच्चे जो है ग्रो अप कर रहे होते हैं तो वो पेरेंट्स को देखते हैं तो वो ये सोचते हैं कि जब हम कल को पेरेंट्स बनेंगे तो वी आर नॉट गोइंग टू, यू नो, एम्प्लॉय दिस स्ट्रैटेजी. ऑब्वियसली वो ग्रो अप कर रहे होते हैं, उनको कोई खास इतनी समझ नहीं होती कि भी पेरेंट्स जो कर रहे हैं किस लिए कर रहे हैं. बट देन ऑब्वियसली व्हेन यू ग्रो अप एंड यू बिकम अ पेरेंट योर सेल्फ, यू एग्जैक्टली नो कि आपके पेरेंट्स वो चीज़ क्यों करते थे एंड व्हाट वाज द रीज़न बिहाइंड इट एंड हाउ हैज़ इट कम फॉरवर्ड इन फ्रंट ऑफ यू, और आप जो है उसको किस तरीके से पॉजिटिवली अपने बच्चों की लाइफ में अप्लाई कर सकते हैं. ओके, लेट मी जस्ट टेक योर कमेंट्स. रियाज सलीम, थैंक यू सो मच फॉर योर कॉम्प्लीमेंट, एंड आसिफ अली, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग एंड फॉर योर कॉम्प्लीमेंट एज वेल. सो इसमें जो है ना, कुछ जो यूनिवर्सल स्ट्रैटेजीज़ हैं जो कि ओवर द टाइम पीरियड मैंने अपनी लाइफ में अप्लाई की और अपने बच्चों के साथ जो है अप्लाई की. सो दीज आर द स्ट्रैटेजीज़, ये इनसाइट्स हैं विच आई वुड लाइक टू शेयर विद यू पीपल, ताकि वो पेरेंट्स जो कि स्ट्रगल करते हैं व्हेन इट कम्स टू, यू नो, ग्रूमिंग चिल्ड्रन. अभी चिल्ड्रन जो है ना, चिल्ड्रन चिल्ड्रन भी हो सकते हैं, चिल्ड्रन एडल्ट्स भी हो सकती हैं. अब अगर आपका बच्चा ग्रो अप कर रहा है और आप उसको किड कहें या चिल्ड्रन कहें, तो ऑब्वियसली बच्चों को बहुत बुरा लगता है, क्योंकि वो हर स्टेज में कोशिश करते हैं कि वो बड़े हों. और जब वो जो है बड़े हो रहे होते हैं, तब एक ऐसी फेज भी आती है जब उनको होता है कि भी वी शुड रिटर्न बैक टू चाइल्डहुड, कि चाइल्डहुड में हम ऐसे थे या ऐसे थे. सो यू नो, दीज स्ट्रैटेजीज, दीज आर यूनिवर्सल एंड इट कैन बी अप्लाई टू एनी काइंड ऑफ चिल्ड्रेन और एडल्ट्स टू बी.
एज पेरेंट्स आप जो है डिफरेंट जो स्ट्रैटेजीज को जो है कैटेगराइज कर सकते हैं, क्योंकि इस एज ब्रैकेट में बच्चों के साथ ये अप्लाई करना है, इस एज ब्रैकेट में ये अप्लाई करना है. सो आई एम जस्ट गोइंग टू यू नो स्टार्ट. तारा सिंह सूतो, थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग. सो सबसे पहली चीज़ जो बच्चों की ग्रूमिंग के लिए ज़रूरी है, दैट इज़ पॉजिटिव रीइन्फोर्समेंट. अब मैं अक्सर देखती हूँ कि बहुत से ऐसे पेरेंट्स हैं जो कि बच्चों को इनक्रेज करते ही नहीं हैं. लाइक देखिए, वी ऑलवेज व्हेन वी एज एडल्ट्स गो इनटू एनी काइंड ऑफ प्रोफेशनल वर्क, वी आर लुकिंग फॉरवर्ड फॉर द थिंग कि भी हमारे जो पीयर्स हैं या हमारे जो बॉसेस हैं, दे आर गोइंग टू यू नो अप्लॉज अस फॉर डूइंग समथिंग गुड. सो एज एडल्ट्स हम ये चीज़ एक्सपेक्ट करते हैं, बट वाई डू वी फॉरगेट इट एज पेरेंट्स कि भाई हमारे जो बच्चे हैं दे ऑल्सो नीड रीइन्फोर्समेंट, एंड दैट इज़ पॉजिटिव रीइन्फोर्समेंट. यानी क्रिटिसिज्म करने के लिए तो एक मिनट नहीं लगता, बट देन अगर जो है पॉजिटिवली आपने जो है किसी चीज़ पर उनको अप्रिशिएट करना है, तो वाई दी यू नो वाई डोंट द वर्ड्स ऑफ पॉजिटिव इन्फोर्समेंट कम आउट ऑफ आर माउथ. सो उसके लिए जो है बहुत ज़रूरी है कि पेरेंट्स जो है बच्चों की पॉजिटिव री इन्फोर्समेंट करें. अगर किसी बच्चे ने लाइक अपना कमरा साफ किया, लाइक मोस्टली जो है टीनेजर्स को आप देखते होंगे जो यहाँ पर जो है पेरेंट्स हैं टीनेजर्स के, कि आप जो है अपने बच्चों को कहते रहते हैं कि भाई कमरा साफ़ करो, कमरा साफ़ करो, और वो अपने कानों पीछे फेंक देते हैं. और देन अगेन आप जो है खुद गुस्से में आकर बजाय कि आप उनको समझाएं या उनसे बात करें या नेगोशिएट करें कि कुछ कमरा वो साफ़ कर लें, कुछ आप कर लें, रादर आप क्या करते हैं कि आप जो है ना तंग आकर खुद कमरा साफ़ कर लेते हैं. नाउ दिस इज़ नॉट हाउ प्रॉब्लम्स आर यू नो रिजॉल्व. यू नीड टू फाइंड अ सोल्यूशन टू प्रॉब्लम्स. सो उसमें जो है आप उनके साथ बात करती हैं, यू टॉक विद देम, देन यू स्पेसिफाई अ डे विद देम कि भाई ओके लाइक वीकेंड्स इट्स ऑफ क्लीनिंग. अब वो जिस दम वीकेंड्स में जो है मोस्ट ऑफ द टाइम मैं जो हूँ अपने जो है घर की क्लीनिंग करी होती हूँ, क्योंकि वीकेंड्स आई बिलीव कि भाई आपके जो भी पेंडिंग टास्क होते हैं आपने वो वीकेंड्स में क्लियर करने होते हैं. सो इन द सेम वे आपने ये चीज़ें अपने बच्चों में इनकलकेट करनी होती हैं. यू नीड टू टेल देम. जिस तरह जब आप जो है एंड देन बच्चे जो देखते हैं वो उससे भी पिकअप करते हैं. अगर आप पूरा हफ्ता कोई काम नहीं करेंगे और आप हफ्ते के बाद जो है एट द एंड ऑफ द वीक जब क्लीनिंग करेंगे, तो बच्चों में भी ये आदत आएगी कि ओके वीकेंड्स आर फॉर क्लीनिंग एंड देन दे माइट क्लीन. बट देन अगेन पॉजिटिव रीइन्फोर्समेंट या रीइन्फोर्समेंट सिंपली अगर कोई बच्चा आपके बगैर कहे कोई काम कर लेता है एंड यू डू नॉट टेल देम टू डू इट बट दे डू इट, तो देन यू डोंट वेट for you know encouraging them or motivating them. Right there and then you should appreciate them. You should tell them okay this is something this is really nice, aapne bahut acha kaam kiya hai, I really appreciate it, aur ye bahut acha lag raha hai. So you don't have to wait for mokas to you know give applause or appreciate your children. कोई भी हर वक्त दिन में जो है कहीं ना कोई मौका निकल आता है जिसमें जो है आप बच्चों को अप्रिशिएट कर सकते हैं या ग्रोन अप को भी कर सकते हैं. निज़ामुद्दीन, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग, एंड सनी सुदैरी, वालेकुम अस्सलाम. ओके, सो दिस इज़ द नंबर वन थिंग. एज पेरेंट्स यू नीड टू पॉजिटिवली री इन्फोर्स वट एवर योर चिल्ड्रन आर डूइंग. अगर जो है इफ़ दे आर डूइंग समथिंग विदाउट यू एक्सपेक्टिंग या विदाउट यू टेलिंग देम, तो यू हैव दिस रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ इनक्रेजिंग देम, ऑफ मोटिवेटिंग देम. क्योंकि जो आपका एक वर्ड है ना तारीफ का, वो उनका जो है कितने को महीने बना देता है कि जी आज अम्मी ने मेरी तारीफ की थी या मैंने ये काम किया था तो अब्बू ने मेरी तारीफ़ की थी. बट देन अगर जो है बच्चे लाइक बच्चे भी जिस तरीके से बड़े होते हैं, तो आप जो है काम करते रहते हैं, यू डोंट गेट रिवॉर्ड फॉर इट. सो एक टाइम आता है व्हेन यू स्टॉप यू नो एक्सपेक्टिंग एनी काइंड ऑफ रिवॉर्ड. सिमिलरली बच्चे भी जो है करते रहते हैं, फर्स्टली जो है वो कोशिश होती है उनकी कि जी पेरेंट्स हमें जो है अप्लॉड करेंगे. बट देन अगर पेरेंट्स अप्लॉड नहीं करते, तो एक टाइम आता है व्हेन दे स्टॉप केयरिंग. जैसे ओके क्या फ़र्क पड़ता है, मैं करूँ ना करूँ, तारीफ तो होनी नहीं है या पेरेंट्स ने जो है एक्नॉलेज तो करना नहीं है. सो इससे जो है पॉजिटिव इससे नेगेटिव ट्रेंड्स सेट होते हैं कि आप के साथ जो हुआ आपने आगे जो है अपनी औलाद के साथ वो किया, आपकी औलाद आगे जो है हो सकता है कि दे कैन बी अ टोटली डिफरेंट पर्सन
बाय जस्ट लुकिंग एट यू एंड थिंकिंग कि ओके भी इनकी जो स्ट्रैटेजीज है वो वर्क नहीं करती व्हेन वी वर चिल्ड्रन, तो इनकी तो स्ट्रैटेजीज वर्क नहीं की, सो वी आर नॉट गोइंग टू अप्लाई दो स्ट्रैटेजीज ऑन आर चिल्ड्रन. एंड देन ये भी हो सकता है कि वो नेगेटिविटी और वो नेगेटिव ट्रेंड इतना ज़्यादा रज बस जाए कि आगे पर्सनैलिटी ही ख़राब हो जाए बच्चे की. सो आपने एज पेरेंट्स, when you are parents it is your responsibility, it does not matter कि आपकी एज छोटी है आपकी एज बड़ी है, अल्लाह ने आपको पेरेंट के रोल में डाला है. एंड when you are in that role you have to you know उस रोल को पूरी तरीके से आपने प्ले करना होता है. बहुत दफ़ा होता है लाइक देर आर यंग मदर्स, उनको समझ नहीं आती, बट देन अगेन देखें बुक्स एंड इंटरनेट एंड टॉकिंग विद द राइट फुल पीपल एंड हैविंग दी यू नो कंपनी ऑफ गुड फ्रेंड्स, दे ऑलवेज हेल्प यू. वो आप उनके साथ डिस्कस कर सकते हैं कि भाई अगर आपके और उनके जो है फ्रेंड्स के बच्चे जो है एक ही एज ब्रैकेट के हैं, यू कैन ऑलवेज डिस्कस योर प्रॉब्लम्स कि भाई ये इशूज़ हैं, हाउ डू यू टैकल. सो इससे बहुत ज़्यादा आप लोगों को आपस में सोल्यूशंस मिल जाते हैं. बट अगर जो है आप ये सोचेंगे भाई किसी के साथ डिस्कस किया तो वो आपको जज करना शुरू कर देगा, डोंट थिंक अबाउट दीज थिंग्स. पहले जो है उनके साथ डिस्कस करें, और अगर कोई जज करता भी है तो what difference that does it make. अगर जो है किसी के जज करने से जो है आपका बच्चा जो है किसी अच्छी डायरेक्शन में चला जाएगा या उसको कुछ अच्छा जो है कोई पॉजिटिव जो है इम्पैक्ट उसकी लाइफ में बन जाएगा, सो स्टॉप केयरिंग अबाउट दीज थिंग्स. ये छोटी छोटी चीज़ें होती हैं. जब भी आप जो है इस चीज़ में जो है डेप्थ में चले जाते हैं कि जी लोग आपके बारे में क्या सोचेंगे, तो आप ये सोचें कि आप जो अच्छा काम करना चाह रहे हैं ना वो तो वैसे ही ख़त्म हो गया. सो जो सोच है वो अंदर ही दफन हो जाएगी. सो सोच को अंदर दफन ना होने दें. गेट इट आउट, गेट इट आउट ऑफ योर माउथ. टॉक विद पीपल, टॉक विद द राइटफुल पीपल. मैं ये नहीं कहती कि हर दूसरे बंदे को पकड़ के आप उससे जो है अपने मसाइल डिस्कस करना शुरू कर दें. ऑब्वियसली जो लोग अंडरस्टैंड करते हैं आप उन्हीं के साथ मसाइल डिस्कस कर सकते हैं, या जो एक्सपर्टीज रखते हैं उस स्पेसिफिक सब्जेक्ट में, या जिनके बच्चे हैं जो कि उस एज ब्रैकेट के हैं या गुजर जो बड़े हो चुके हैं, स्टिल दे नो हाउ टू यू नो टैकल किड्स. ओके, आई हैव बुशरा साकिर, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग एंड वॉचिंग. ओके, नाजम उद्दीन जमारो, आई एम फाइन अल्हम्दुलिल्लाह. ओके, सो दिस इज़ द नंबर वन थिंग. अब सेकंड जो चीज़ आती है विच इज़ समथिंग विच नाउअडेज इन दिस डिजिटल यू नो एरा वी आर फेसिंग अ लॉट, दैट इज़ स्क्रीन टाइम. अब स्क्रीन टाइम जो है इट इज़ यू नो विद मोस्ट चिल्ड्रन इट्स अनलिमिटेड. सो आपने स्क्रीन टाइम क्या सेटल नहीं किया हुआ, अब उसमें अगेन क्या होता है, उसमें अगेन ये होता है कि लाइक जो अभी ज़माना जा रहा है मोस्ट ऑफ द पीपल अगर वो जो है फ्रीलांसर्स हैं तो दे आर रिमोट वर्कर्स. सो अगर पेरेंट्स हैं एंड दे आर रिमोट वर्कर्स, दिस इज़ व्हाट चिल्ड्रन आर सीइंग. जैसे वो जो है ग्रो अप कर रहे हैं वो देख रहे हैं पेरेंट्स जो है कंप्यूटर पे बैठे हैं, कंप्यूटर पे काम कर रहे हैं. सो जिस वक्त वो देखना शुरू करते हैं उस टाइम पे तो उनको सेंस नहीं होती कि भाई अच्छा ये भी ये एक जो है प्रोफेशन है, इट्स मोर ऑफ अ प्रोफेशन फॉर देम एंड इट्स नॉट दैट कि भाई हमने इसको जो है अप्लाई करना है. बट देन जैसे जैसे वो ग्रूम करते हैं यू नीड टू टेल देम, क्योंकि बहुत दफ़ा होता है अब जो जनरेशन है दे आर यू नो दे आर क्यूरियस अबाउट मैनी थिंग्स, दे कीप ऑन आस्किंग यू डिफरेंट थिंग्स. सो एज अ पेरेंट यू नीड टू एड्रेस देयर क्वेरीज, यू नीड टू एड्रेस देयर प्रॉब्लम्स एंड देयर इशूज़. तो अगर आपका बच्चा आपको कहता है कि जी आपको तो जो है पूरा दिन जो है कंप्यूटर पे होती हैं, तो ये है क्या फ़र्क पड़ता है अगर मैं स्क्रीन टाइम मेरा स्क्रीन टाइम ज़्यादा है तो आप भी तो ये करती हैं. सो यू हैव टू कम अप विद लॉजिकल आंसर, यू हैव टू आंसर द क्वेरी, यू नीड टू टेल देम लॉजिकली कि भाई आपके जो है लाइक यू आर इन योर स्टडी स्टेजेस, और स्टडी स्टेजेस में जो है इंटरनेट का जो है यूज़ इतना ज़्यादा नहीं होता. देन देयर आर स्पेसिफिक, अगर ओ ए लेवल्स में आपके बच्चे हैं तो ऑब्वियसली उनके सब्जेक्ट रिक्वायरमेंट होती है, उनका यूज़ होता है, यूजेज होता है. बट देन अगेन आपको एक सर्टेन जो टाइम है वो फिक्स करना है. यू नीड टू टेल देम कि ओके मेरा अगर जो है टाइम ज़्यादा है तो जॉब की रिक्वायरमेंट है या जो भी आपके इश्यूज़ हैं यू नीड टू एड्रेस. और फिर यह कि आपने स्क्रीन टाइम अपने लिए भी लिमिट करना है, क्योंकि अगर आप अपने लिए लिमिट नहीं करेंगे नो मैटर आपकी जॉब बेशक जो है ऑनलाइन है, बट स्टिल हर ऑनलाइन जॉब के भी कोई स्पेसिफिक टाइम्स होते हैं. सो अगर आप जो है सुबह से लेकर रात तक जो है ऑनलाइन है, दैट इज़ समथिंग विच द चिल्ड्रन क्या बड़े भी उसको कॉम्प्रीहेंड नहीं कर पाएंगे कि भई ऐसी कौन सा काम है जिसके लिए आप सुबह से लेकर जो है रात तक जो है इंटरनेट पे हैं. सो हर एक चीज़ के जो है टाइम होते हैं, यू हैव टू फिक्स योर स्क्रीन टाइम. सो जब बच्चों की बात करते हैं बच्चों के टाइम आप फिक्स करेंगे, पर साथ ही आप अपना टाइम भी फिक्स करेंगे, क्योंकि बच्चे जो है जो देखते हैं वो उसको एडॉप्ट करते हैं. सो इफ़ यू आर ऑनलाइन 24/7
तो बच्चे भी वही चीज़ सीखेंगे. तो यू हैव टू लिमिट स्क्रीन टाइम अपना भी और बच्चों का भी, ताकि एक पॉजिटिव मैसेज जाए अक्रॉस द बोर्ड. ओके देन जो है इसमें अगेन आप जो है यानी स्क्रीन टाइम में जो है अक्सर मैं जो हूँ देखती हूँ कि जब बच्चों को लिमिट करने की कोशिश करते हैं या उनका मोबाइल ले लेते हैं या टैब ले लेते हैं तो बेचैनी सी उनमें स्टार्ट हो जाती है. अब उस बेचैनी को जो है कैटर किस तरह किया जाए, क्योंकि इतनी ज़्यादा आदत पड़ गई है स्क्रीन की. आप कुछ ना भी करे हो तो बट स्टिल एक आदत है ना कि आप जो है स्क्रॉल किए जा रहे हैं, उस पर जो है कुछ चल रहा है, बस आपका माइंड जो है उसको नहीं परसीव कर रहा कि भाई आप क्या जो है स्क्रॉल करें, बट इट्स समथिंग, इट्स मोर ऑफ एन एडिक्शन. सो उस एडिक्शन को मिनिमाइज करने के लिए व्हाट यू कैन डू इज़ कि स्क्रीन टाइम आपने जो है मैनेज कर लिया है, लिमिट कर लिया है, तो वो जो स्क्रीन टाइम का टाइम है जिसमें आप ये चाह रहे हैं कि आपके बच्चे जो है या जो ग्रोन अप हैं एडल्ट हैं वो ये काम ना करें, तो देन गिव देम ऑप्शंस. अब होता क्या है कि आपने जो है कहीं से बात सुनी तो आपने कहा हाँ भाई मैंने ये अप्लाई करना है, और अप्लाई करने का क्या तरीका है, घर में सबसे जो है ना टैब मोबाइल्स ले लिया. अब लेकर जो है वो उस टाइम में क्या करें, यू हैव टू प्रोवाइड ऑल्टरनेटिव. अब इसमें ऑल्टरनेटिव क्या है कि आप उनके साथ कोई बोर्ड गेम खेलें, कोई ऐसी चीज़ करें जिसमें उनको इंटरेस्ट है. फिजिकल एक्टिविटीज़ बहुत कम हो चुकी है हमारी लाइफ में, जिसकी वजह से ओबेसिटी और हेल्थ इश्यूज़ बहुत ज़्यादा बढ़ते जा रहे हैं. फॉर द सिंपल रीज़न कि व्हेन ऑल टाइम यू आर ऑन द स्क्रीन और ऑन द मोबाइल और ऑन द टैब्स, तो यू आर नॉट डूइंग एनी फिजिकल एक्टिविटी. उसमें मेंटल एक्टिविटी हो रही है या फिर आपकी आईज़ बहुत ज़्यादा जो है ड्रेन आउट हो रही हैं. सो इन चीज़ों के लिए यू हैव टू प्रोवाइड ऑल्टरनेटिव्स. ऑल्टरनेटिव्स में यू कैन यू नो गो टू द पार्क, डू सम वॉकिंग, सम जॉगिंग करें, कुछ फिजिकल एक्सरसाइज करें. अगर आपके बेटे हैं तो देन यू कैन ऑलवेज यू नो गो विद देम, और पार्क में जाकर वो क्रिकेट खेल सकते हैं, फुटबॉल खेल सकते हैं. सो देर आर सो मेनी थिंग्स जो आप कर सकते हैं. अगर बेटियाँ हैं आपकी तो आप उनके साथ वॉक कर सकते हैं या साइकिलिंग कर सकते हैं या वट एवर जो भी उनका इंटरेस्ट है. बट फॉर देट यू हैव टू गेट योर सेल्फ फिजिकली इंगेज, और आपने आगे बच्चों को भी फिजिकली इंगेज करना है. बट देन अगर फिजिकली इंगेज नहीं हो सकते, क्योंकि देन देर आर सर्टन थिंग्स जिसकी वजह से आप जो है फिजिकली जो है घर से बाहर नहीं निकल सकते, सो घर के अंदर ही जो है प्रोविजन पैदा करें, जिसमें जो है आप बोर्ड गेम्स खेल सकते हैं, आप उनके साथ बैठ के कोई टीवी शो दे सकते हैं. अदर देन दैट आप DIY को कोई प्रोजेक्ट कर सकती हैं या वैसे कोई प्रोजेक्ट्स कर सकती हैं, और यू कैन यू नो जस्ट हैव अ गुड टाइम, चाय पे जो है साथ बैठ सकते हैं जब स्क्रीन टाइम ना हो. क्योंकि अभी क्या है, अभी खाने पे बैठते हैं तो सबकी स्क्रीन जो है सामने पड़ी होती हैं, पता नहीं होता कि खाना मुंह में जा रहा है नाक में जा रहा है, क्योंकि आंखें जो है स्क्रीन में लगी हैं. सो यू हैव टू मैनेज द स्क्रीन टाइम. देन इसमें जो है एक और जो चीज़ आ जाती है, दैट इज़ माइंडफुल पेरेंटिंग. अब माइंडफुल पेरेंटिंग इज़ अगेन यू हैव टू यू नो बी प्रेजेंट. अगर बच्चे आपके साथ इंगेज हैं, लाइक अगर मैं कंप्यूटर पे काम कर रही हूँ और मैं जो हूँ अपने काम में जो है डूबी हुई हूँ एंड आई एम कंसनट्रेटिंग, बट ये कि कोई बच्चा आ जाता है, सो इट्स दैट कि हाउ एम आई यू नो परसीविंग और रिसीविंग द चाइल्ड, कि मैं जो हूँ क्या उनकी बात पे जस्ट हूँ हाँ हाँ कर रही हूँ, या एम आई यू नो प्रेजेंट, यानी आई एम एब्जॉर्ब इन माई वर्क आई नो, बट ये है कि हाउ एम आई डीलिंग विद द चाइल्ड. अब इससे क्या होगा, नाउ आई हैव टू बी माइंडफुल, क्योंकि वो स्क्रीन पे जो टाइम है जो मैं काम कर रही हूँ दैट कैन वेट फॉर 2 to 5 minutes. बट देन आप बच्चे को क्या ट्रेन करें, आप बच्चे को ट्रेन करें हैं कि भाई आई डोंट हैव टाइम फॉर यू. सो अगर आपने रिमोट वर्किंग एनवायरनमेंट अपनाया हुआ है तो फॉर द रीज़न, इसीलिए मोस्टली लोग जो है रिमोट वर्किंग एनवायरनमेंट इसलिए अपनाते हैं कि इट सूट्स देम. लाइक दो जो हाउस वाइफ्स हैं जिनके जो बाहर नहीं जा सकती, वो रिमोट वर्किंग करती हैं फॉर द सिंपल रीज़न कि उनको बाहर जाने की इजाज़त नहीं है. तो अगर जो है वो घर में बैठ के कर सकती हैं तो उन्होंने अपनी लाइफ को मैनेज करना है, अपने घर को भी मैनेज करना है, अपने प्रोफेशन को भी मैनेज करना है. अगर आपके प्रोफेशनल टाइम में आप जो है ऑब्वियसली बच्चों की हर एज ब्रैकेट होती है, हर एज ब्रैकेट का बच्चा अपने एज के मुताबिक अंडरस्टैंड करता है कि कौन से टाइम पे मैंने डिस्टर्ब करना है, कौन से टाइम पे डिस्टर्ब नहीं करना. बट देन देर आर टाइम जब बच्चे जो है वो बिल्कुल वेट नहीं करते, उनको होता है कि नहीं भी हमने अभी की अभी बात करनी है. सो उसमें जो है आप एक दो दफ़ा उनकी बात सुन सकते हैं, बट देन यू हैव टू टेल देम, यू हैव टू सेट सर्टन रूल्स कि भाई देखो ये मेरा टाइम है एंड आई हैव टू बी 100% फोकस, क्योंकि उसमें फिर काम सफर करता है. तो ये वाले जो टाइम है उसमें मैं फ्री होती हूँ, तो आप जो आपने बात करनी है या जो भी डिस्कशन है वो हम इस टाइम में कर सकते हैं.
सो अगर दिस इज माइंडफुल पेरेंटिंग कि वेन एवर योर चाइल्ड कम्स एंड कम्युनिकेट्स विद यू यू हैव टू बी 100% एंड मेंटली प्रेजेंट एंड यू हैव टू इंगेज विद दैम. यू डोंट जस्ट डू के भाई सर के उनकी बात सुनकर हूँ अच्छा ठीक है सर के ऊपर से आपके बात गुजर गई एंड यू डोंट यू नो गो बैक टू दैम और यू डोंट रिस्पॉन्ड दैम. दिस इज़ नॉट माइंडफुल पेरेंटिंग. सो पेरेंटिंग इट हैज़ टू बी माइंडफुल. इट कैन नॉट बी अ माइंडलेस पेरेंटिंग. That's what is meant by, you know, being a parent. And it's a tough job. I know I can understand it. मैं खुद इस phase से जो है हर रोज़ गुजरती हूँ और गुजरी भी हुई हूँ. So different stages से मैं जो deal करती रही हूँ और अभी भी deal करती हूँ. So it's just that कि how you're upbringing your children. अच्छा then जो है इसमें एक और जो चीज़ आ जाती है कि you need to, you know, encourage independence. अब क्या होता है कि when children are small तो आप जो है उनको हर चीज़ में गाइड कर रहे होते हैं, हर चीज़ में बता रहे होते हैं. अच्छा ये आपका स्कूल बैग है, आपने इस कलर का स्कूल बैग लेना है, आपने इस कलर का ज्योमेट्री केस लेना है, आपने जो है ये करना है, आपने ये कपड़े पहनने हैं, आपने यहाँ पर बैठना है, आपने इस तरीके से खाना है, इस तरीके से नहीं खाना. सो ये तो देखिए ना, ये बहुत इनिशियल स्टेजेस होती हैं जिसमें जो है आप एज पेरेंट बच्चों को ग्रूम कर रहे हैं कि भाई उन्होंने क्या करना है क्या नहीं करना. बट देन देयर कम्स अ टाइम जब आपके बच्चे जो है बड़े हो रहे होते हैं, टीन्स में होते हैं या एडल्ट्स भी बन चुके होते हैं, तो यू नीड टू, इनफैक्ट टीन्स में जब वो आते हैं यू हैव टू गिव देम इंडिपेंडेंस. अब वो इंडिपेंडेंस किस तरह दी जा सकती है, इनफैक्ट आप ये देखेंगे कि अब जितना जो है ज़माना चेंज होता जा रहा है उसमें बच्चे जो है यानी वक्त से पहले जो है दे आर ग्रोइंग अप, एडल्ट्स हो रही हैं, उनकी माइंड्स जो है हमारे टाइम के लिहाज से दे आर मच मोर वाइजर. आई वोंट से कि भई दे थिंक आउट ऑफ देयर टाइम, बट इट्स जस्ट दैट दे आर मोर वाइजर एज कम्पेयर टू अस. सो ये वाले जो टाइम्स हैं दे आर चैलेंजिंग टाइम्स एंड एज पेरेंट्स यू नीड टू एक्सेप्ट इट. यू नीड टू एक्सेप्ट कि भई आपका बच्चा बड़ा हो रहा है या आपका बच्चा बड़ा हो गया है, उसका थिंकिंग जो है मैच्योर है एंड ही और शी दे कैन यू नो इक्वली कम्युनिकेट एंड रिस्पॉन्ड टू यू इन अ वेरी डेफिनेट एंड इन अ वेरी एडल्टली मैनर. सो उसमें आपने क्या करना है, आपने बच्चों को इंडिपेंडेंस देनी है. इफ़ यू वॉन्ट देम टू एक्सेल इन लाइफ और फ्यूचर में वो एट पार आ सकें लोगों के साथ, तो यू हैव टू गिव देम इंडिपेंडेंस. और वो इंडिपेंडेंस आपकी जो है ना छोटी छोटी चीज़ों से आती है. आप जो है लाइक अगर बाजार जाते हैं, दिस इज़ अ वेरी सिंपल एग्जाम्पल मैं आपको दे रही हूँ कि जिस तरह मैं बाजार जाती हूँ अगर बच्चे मेरे साथ होते हैं तो आई जस्ट यू नो गिव देम चोर्स. मैं उन्हें कहती हूँ कि आई एम हेयर सेटिंग इन द कार, आप जाओ आपने शॉप से जाकर ये चीज़ लेनी है. अगर बेटा हो तो बेटे को कहती हूँ आपने ये चीज़ लेनी है, या फिर दोनों बच्चों को कहती हूँ कि भाई आप दोनों ने एक साथ जाना है और आपने ये चीज़ परचेज करके लानी है और फिर आकर आपने मुझे बताना है कि क्या है किस तरह है. सो दिस इज़ हाउ यू गिव देम इंडिपेंडेंस. देन इसके अलावा अगर उनके फ्रेंड्स हैं तो यू कैन यू नो ऑलवेज गिव देम परमिशन टू गो टू देयर फ्रेंड्स हाउस. और फ्रेंड्स ऑब्वियसली यू नो ये चीज़ें रेसिप्रोकल होती हैं. इस तरह नहीं होता कि भाई आप जो है बच्चों को इजाज़त दे दें कि वो फ्रेंड्स के घर चले जाएं, बट ये है कि बच्चों के फ्रेंड्स को इजाज़त ना दें कि भी वो आपके घर आ सकते हैं या आपके जो है बच्चे के साथ जो है घुल मिल सकें. सो एज पेरेंट्स जब बच्चे ग्रो कर रहे होते हैं यू नीड टू गिव देम इंडिपेंडेंस. और वो इंडिपेंडेंस इसी तरीके से आ सकती है कि आप जो है उनको सोशलाइज करने दें. फर्स्टली सोशलाइज करने दें, देन वो जो बात करते हैं उनकी से को सुने. माइंडफुल थिंकिंग में भी ये चीज़ आ जाती है, माइंडफुल पेरेंटिंग में. इसके अलावा इस चीज़ में भी आ जाती है कि आप बच्चे को ट्रस्ट करते हैं, यू आर गिविंग देम इंडिपेंडेंस. लाइक इफ़ आई टॉक अबाउट माई सन, ही कम्स टू मी एंड ही टेल्स मी मैनी थिंग्स एंड आई नेवर से कि भाई मुझे ज़्यादा पता है, आपको क्या पता, आप तो बच्चे हो. आई लिसन टू इट एंड आई ट्राई टू यू नो इनकलकेट इट इन टू माई डेली लाइफ, या जहाँ पर मैं उसकी हेल्प ले सकती हूँ मैं उसकी हेल्प भी लेती हूँ. सो दिस इज़ आप किस तरीके से अपने बच्चों को जो है मेन फ्रेम में एंटर करे हैं या उनको जो है एक इनक्रेज करे हैं कि वो इंडिपेंडेंट हों और अपने जो है अपने फैसले भी कर सकें और आपके भी जो फैसले हैं उसमें भी जो है अच्छे तरीके से जो है कंट्रीब्यूट कर सकें और आप भी अपने फैसले जो है उनके साथ मिलके कर सकती हैं. ये वाला जो सिस्टम है कि जी पेरेंट्स हर चीज़ अपने एंड पे डिसाइड कर लें और बीच में जो बच्चों की से ही ना लें, जब बच्चे ग्रो अप कर रहे हैं तो इट्स नॉट अ बैड आइडिया कि आप उनकी से दें, क्योंकि दे माइट बी लाइक जिस तरीके से डिजिटल वर्ल्ड है
आप जो है मे बी इंटरनेट पे बाद में आए हैं और शायद आपने वो चीज़ें बाद में सीखी हों एट अ मेच्योर एज, बट आपके बच्चे जो है राइट फ्रॉम द बिगिनिंग उन चीज़ों में इन है एंड दे हैव मच मोर नॉलेज एज़ कम्पेयर टू यू. सो ये जो हमारी जेंजी है जिसको हम जेंजी कहते हैं, दे आर मच मोर यू नो ब्राइटर एंड इंटेलिजेंट. सो आपने इनके मशवरे लेने हैं और आपने इनके साथ जो है इक्वली यू नो इनका कंसेंसस करके कोई फैसला करना है. सो दिस इज़ हाउ यू कैन गिव इंडिपेंडेंस टू देम. अच्छा, इसके अलावा जो है और इंडिपेंडेंस आप किस तरीके से दे सकते हैं? वेल देर आर यू नो सो मैनी वेज इस तरीके से आप इंडिपेंडेंस इन्हें दे सकते हैं, बट जब आप जो है बच्चों की बात सुनते हैं और आप उनकी जो है जो आइडियाज़ होते हैं उनको अपने प्रोजेक्ट्स में इनकॉर्पोरेट करते हैं, तो इससे भी बच्चों में बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस डिवेलप होता है. सो ये चीज़ें जो है आपको एज पेरेंट्स करनी चाहिए और इनकलकेट करनी चाहिए अपनी डेली लाइफ में. अच्छा, फिर इसमें एक और जो चीज़ आ जाती है दैट इज़ यू नो रिगार्डिंग ईटिंग हैबिट्स, कि आजकल अगर आप देखें तो ज़्यादातर जो बच्चे हैं उन्हें बाहर से खाने का शौक़ है, उन्हें घर की चीज़ें अच्छी नहीं लगती, बट देन एज पेरेंट्स यू नीड टू यू नो सेट सेट सर्टेन बाउंड्रीज. आप उनको जो है कह सकते हैं कि ओके भाई देखिए हफ्ते में जो है 7 दिन होते हैं, उन 7 दिनों में जो है इतने दिन घर पे खाना बनेगा, और यह है कि वीक में 2 टाइम्स जो है आप कर सकते हैं बाहर से जो है कुछ ऑर्डर कर सकते हैं या अपनी मर्ज़ी का खा सकते हैं, बट यू हैव टू गिव देम ऑप्शंस कि इवन अगर उन्होंने बाहर से भी खाना है तो इट हैज़ टू बी हेल्दी. अब अगर जो है एक बच्चा ऑल टाइम जो है फ्राइड आइटम्स खा रहा है और घर पे जो है उसको कोई ऐसी चीज़ अच्छी नहीं लग रही जो कि हेल्दी है, तो दैट चाइल्ड इट्स ही और शी दे आर गोइंग टू सफ़र व्हेन इट कम्स टू यू नो हेल्थ पॉइंट ऑफ व्यू. बहुत अर्ली एज में ओबेसिटी हो सकती है, हार्ट प्रॉब्लम्स हो सकते हैं, कोलेस्ट्रॉल का प्रॉब्लम हो सकता है, एंड देन देर आर सो मेनी बीमारियाँ. अब तो जो है जिस चीज़ का भी जिस ऑर्गन को भी जो है आप जो है स्टडी करें तो पता चलता है इससे रिलेटेड ये बीमारी भी है, ये बीमारी भी है. सो देर वॉज अ टाइम वेन पीपल वर वेरी हेल्थी एंड दे डिडेंट नीड टू गो टू दी यू नो फिजिशियंस और दी हॉस्पिटल्स फॉर देयर ट्रीटमेंट, बट आजकल जो है छोटी छोटी जो बीमारियाँ हैं उनके लिए भी ट्रीटमेंट्स हैं. सो इफ़ यू वॉन्ट टू कीप योर चिल्ड्रन हेल्दी एज यू हैव कैप्ट योर सेल्फ हेल्दी ओवर द ईयर्स, यू नीड टू यू नो इनकलकेट सच हैबिट. यू नीड टू टेल दैम कि भाई क्या हेल्दी ईटिंग है, क्या जो है अनहेल्दी ईटिंग है, क्या चीज़ आपको ज़्यादा फ़ायदा देगी, क्या चीज़ आपको कम फ़ायदा देगी. बट देन यू नीड टू जिस तरह इंडिपेंडेंस की बात है इसी तरीके से आपको जो है उनको वो चॉइसेस भी देनी चाहिए कि ओके ठीक है वीक में आप 2 टाइम्स अपनी मर्जी का खा लो जो इवन इफ़ इट्स जंक फूड, बट यू हैव टू गिव देम. अगर आप उनसे जो है सब कुछ ही ले लेंगे, किसी किस्म की उनको इंडिपेंडेंस ही नहीं देंगे, तो उसमें क्या होगा? इट वुड बी जस्ट लाइक कि जिस तरह आपने जो है घर में कोई जानवर या कोई जो है केज एनिमल या कोई बर्ड जो है जिसको आप केज कर सकें, जो हर वक्त जो आपके इशारे पे जो है नाच सके. सो पेरेंटिंग इज़ नॉट दिस, एंड ग्रोइंग अप चिल्ड्रन दे नीड दिस इंडिपेंडेंस, दे नीड टू इफ़ यू वॉन्ट टू बिल्ड अ ट्रस्ट, अ सिंसियर एंड अ रियल ट्रस्ट बिटवीन योर चिल्ड्रन, देन यू नीड टू यू नो अप्लाई सच स्ट्रैटेजीज. सो आप में बहुत से ऐसे पेरेंट्स होंगे हु माइट बी यू नो इवन अप्लाइंग दीज स्ट्रैटेजीज और माइट बी अप्लाइंग डिफरेंट स्ट्रैटेजीज अकॉर्डिंग टू द एज ब्रैकेट्स, बट दीज आर द थिंग्स. अगर हम ये सोचें ना कि भाई हम कहेंगे भाई हमारा एक्सपीरियंस डिफरेंट था तो ये फलाने पेरेंट्स का एक्सपीरियंस डिफरेंट है, तो 19-20 का फ़र्क हो सकता है. बट अगर मैं ये कहूँ कि 100% जो है हर पेरेंट की स्ट्रैटेजी डिफरेंट होती है और हर एक अपने तरीके से जो है पालता है, तो देर इज़ नो सच थिंग. क्योंकि जो स्ट्रैटेजीज़ होती हैं ना, ये वो स्ट्रैटेजीज़ है जो सदियों से चलती आ रही हैं, इनके जस्ट जो है कॉन्टेक्स्ट डिफरेंट हो जाते हैं, बस स्ट्रैटेजीज़ वही रहती हैं. आप जो है लाइक अगर जो है मैं अपना टाइम देखूँ तो हमारे टाइम में तो जो है अगर पेरेंट्स को गुस्सा आता था और उन्होंने हमें बताना होता था, जो कहते हैं डिसिप्लिन करना होता था, तो वो हमें जो है यानी क्या करते थे, थप्पड़ तो जो है एक्सट्रीम केस था और जूता भी एक्सट्रीम केस था. सो फर्स्टली तो जो है वो आपको जो है ना घूरते थे, तो जो उनकी घूरी होती थी ना वही जो है काफ़ी होती थी कि भई आपने ये काम नहीं करना. बट यस, अगर आप वो काम बार बार करते थे तो ऑब्वियसली वो थोड़ी पनिशमेंट आपकी थोड़ी सफेयर हो जाती है.
एक आधा थप्पड़ आपको लग ही जाता है, बट ये भी जो है कोई तरीका नहीं होता जिस तरह मैं जो हूँ, यानी बहुत बहुत जो है डिफरेंट चीज़ें आती हैं मेरे आंखों के सामने और मैं पढ़ती भी हूँ कि किस तरीके से यानी पेरेंट्स भी और एट टाइम्स टीचर्स भी डिफरेंट इंस्टीट्यूशंस के हवाले से कि बेरहम बन जाती हैं, बच्चों पे इतना शदीद तशद्दुद करती हैं। सो एज पेरेंट्स अगर आपको नहीं समझ आ रहा बच्चों की किस तरह ग्रूमिंग करनी है, तो देन टेक द ओपिनियन ऑफ पीपल जिनको पता है, हु आर इन दिस फील्ड, जो आपको बेहतर गाइड कर सकते हैं, ना कि आप जो है यू नो बच्चों को किसी किस्म का बीस्ट ऑफ बर्डन बना लें और अपनी जो है सारी प्रैक्टिसेस उनके ऊपर जो है नकालें। सो दिस इज़ नॉट राइट वे ऑफ पेरेंटिंग। द राइटफुल वे इज़ यू नीड टू अंडरस्टैंड योर चाइल्ड, और कोई भी बच्चा इनफैक्ट आपके पास है, यू हैव टू अंडरस्टैंड देम एज पर देयर रिक्वायरमेंट, एज पर देयर एज, क्योंकि हर एज में बच्चा जो है डिफरेंट होता है। पर स्ट्रैटेजीज, येस मोर और लेस स्ट्रैटेजीज आर द सेम, जस्ट उनको जो है डिफरेंट नेम मिल जाते हैं। और जिस तरीके से डिसिप्लिन की बात है, हमें डिसिप्लिन करने का और तरीका था, अब जो बच्चे हैं उनको डिसिप्लिन करने का और तरीका है। उनको आप ज़्यादा डिसिप्लिन थ्रू कन्विंसिंग कर सकते हो, थ्रू एविडेंस कर सकते हो, यू नीड टू टॉक आउट टू देम, यू नीड टू गिव देम आर्ग्यूमेंट्स। तो उनको कन्विंस करने का ये तरीका है। अगर आप ये सोचेंगे जी बच्चे को मार धाड़ के आप कन्विंस कर लेंगे, तो बच्चे को मार धाड़ के आप कन्विंस नहीं कर सकते, क्योंकि बच्चा भी अगर आप देखें तो दे आर अ मिनी वर्जन, मिनी ह्यूमन वर्जन। सो हर बच्चे में जो है अल्लाह ने दिमाग डाला हुआ है। यू कैन नॉट कंट्रोल देम थ्रू योर हिटिंग, यू कैन नॉट कंट्रोल देम थ्रू यू नो योर स्ट्रिक एंड एक्सट्रीमिस्ट मेथड्स और स्ट्रैटेजीज। यू हैव टू टॉक आउट विद देम, एंड इफ़ दे आर कन्विंस्ड बाई वॉट यू आर सेइंग, तो दे आर गोइंग टू अबाइड बाई इट। और अगर वो कन्विंस नहीं होते तो ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा, वो अपना नुकसान करेंगे और फिर उनको समझ आ जाएगा ओके ठीक है हमारे माँ बाप सही बात कर रहे थे। सो दिस थिंग इज़ यू नो इट्स वेरी मच प्रैक्टिकेबल एंड इट अप्लाइज टू ह्यूमंस कि हम हमेशा गलती करके सीखते हैं, हम कभी किसी के एक्सपीरियंस से नहीं सीखते। सो इट्स ऑलवेज गुड कि आप लोगों के एक्सपीरियंस से सीखें। यू कैन ऑलवेज टॉक आउट विद यू नो लाइक माइंडेड पीपल एंड लर्न वट एक्सपीरियंसिस दे हैव इन देयर लाइफ, और उन्होंने जो है अपने बच्चों की कैसे ग्रूमिंग की। देर आर सो मैनी फैमिलीज जिनके बच्चे बहुत अच्छे अच्छे जो है निकले हैं, बहुत वेल ग्रूम्ड हैं, एंड वेन यू टॉक टू देम यू कम टू नो ओके दोज आर द सेम स्ट्रैटेजी जो आपके पेरेंट्स ने भी अप्लाई की हैं, एंड यू एज अ पेरेंट आर ट्राइंग टू अप्लाई दोज स्ट्रैटेजीज। और इन ड्यू कोर्स ऑफ टाइम जब आपके बच्चे जो है फुली ग्रोन एडल्ट होंगे और उनके आगे बच्चे होंगे, यू विल सी कि आपके जो मेहनतें हैं वो किस तरह जो है रंग लाई हैं। सो दिस इज़ रिगार्डिंग हेल्दी ईटिंग हैबिट्स एंड मैनी अदर थिंग्स। एंड देन इसमें एक और जो चीज़ आ जाती है विच इज़ यू नो द कोर ऑफ एवरी थिंग, यू नीड टू हैव इफेक्टिव कम्युनिकेशन। अगर आपकी एक्सपीरियंस बच्चों के साथ कम्युनिकेशन ही होगी तो उसमें जो है आपका ही नुकसान होगा। और आपका नुकसान किस तरह होगा कि आपका बच्चा जो है ग्रो अप कर रहा है, ही और शी दे माइट गोइंग थ्रू डिफरेंट हार्मोनल चेंजेस, डिफरेंट फिजिकल चेंजेस। सो अगर आपका जो है बच्चों में ट्रस्ट है, बच्चों का आप में ट्रस्ट है, तो एज पेरेंट्स दे आर गोइंग टू कम टू यू और वो अपनी प्रॉब्लम्स आपके साथ शेयर करेंगे, अपने इश्यू शेयर करेंगे। बट अगर आपकी उनके साथ कम्युनिकेशन नहीं है तो दे आर नेवर गोइंग टू कम टू यू, रादर वो अपने दोस्तों के जो है पास चले जाएंगे या उनके जो है बड़े भाइयों के चले जाएंगे या हो सकता है दोस्तों के पेरेंट्स के पास चले जाए। आमतौर पर वैसे पेरेंट्स के पास नहीं जाते, ज़्यादातर दोस्तों और उनके बड़े भाई वगैरह उनके पास चले जाते हैं, या जिस तरह लड़कियाँ होती हैं उनके जो है कोई फ्रेंड्स हैं तो अपनी फ्रेंड से वो डिस्कस करेंगी ज़्यादातर पेरेंट्स के आने के। तो ये इसकी क्या वजह है, इसकी वजह ये है कि आपने कभी अपने बच्चों के साथ उस तरीके से बॉन्ड ही नहीं करने की कोशिश की। एंड यू नो आई वोंट से कि भाई अभी कोई लेट हुआ है, अगर अभी अभी आपके बच्चे ग्रोन अप हैं, स्टार्ट इन्वेस्टिंग टाइम इन देम। जब आप बच्चों में टाइम इन्वेस्ट करते ना, आप ये देखें कि लाइक हर घर में जो है ना कोई एक पेरेंट होता है जिसके साथ बच्चे ज़्यादा अटैच होते हैं, और वो अटैचमेंट की क्या वजह होती है, वो अटैचमेंट की ये वजह होती है कि भाई जो फादर्स हैं वो तो मोस्टली वर्क पे होते हैं, सो प्रॉबेबली दे डोंट हैव दैट काइंड ऑफ टाइम कि वो बच्चों के इशू सुने या उनके जो मसले हल करें, क्योंकि दे हैव दिस टेंशन ऑफ अर्निंग एंड यू नो फीडिंग द फैमिली। सो उसमें जो माओं का काम होता है, जो कि एस पर इस्लामिक कॉन्सेप्ट इट्स द ड्यूटी ऑफ अ मदर टू यू नो रेज द चाइल्ड इन द प्रॉपर वे,
सो एज अ मदर, वैसे दोनों पेरेंट्स का काम होता है, सिर्फ एक मदर का काम नहीं होता, क्योंकि देर आर मेनी थिंग्स विच अ मदर कैन डू एंड अ फादर कैन डू, एंड देन देर आर मेनी थिंग्स विच अ फादर कैन डू एंड अ मदर कैन डू. सो दोनों ये जो है ना, जब हम मियाँ बीवी की बात करते हैं ना, तो ये गाड़ी जिस तरह हम एग्जाम्पल देते हैं, ये गाड़ी के दो पहिए हैं और बाकी ये गाड़ी के दो पहिए हैं. अगर एक, वैसे तो चार पहिए होते हैं गाड़ी के, बट जस्ट टेक इट एज एन एग्जाम्पल, चार पहिए भी हों और उसमें से दो पंक्चर हों तो गाड़ी तो नहीं चलेगी ना. इन द सेम वे अगर जो है पेरेंट्स में भी जो है नाचाकी हो और उनमें जो है इत्तफाक ना हो या उनमें कॉन्फ्लिक्ट्स हो, तो अगेन उसमें भी बच्चे सफ़र करते हैं, उनकी पर्सनैलिटी में जो है फॉल्ट्स आते हैं. सो रादर देन कि बच्चों की पर्सनैलिटी में फॉल्ट्स आए, एज पेरेंट्स डू थिंग्स विच आर गोइंग टू ग्रूम द चिल्ड्रेन. आपकी आपस की जो भी जो है नाचाकियाँ हों, जो भी आपकी टेंशन हो, यू कैन रिजॉल्व देम विदाउट द चिल्ड्रेन नोइंग. आजकल क्या है, ज़्यादातर घर घरों में ये है कि पेरेंट्स के आपस में चक चक हो रही है और बच्चे विसिनिटी में, उनको सब सुनाई दे रहा है कि किस चीज़ पे हो रही है. तो अगर आप चाहते हैं कि आपके बच्चे जो है नॉर्मल ग्रो करें और नॉर्मल लाइफ गुजारें, तो सबसे पहले तो इफ़ेक्टिव कम्युनिकेशन जो है ये एज पेरेंट्स आप दोनों में होनी चाहिए, एंड देन यही कम्युनिकेशन आपके बच्चों के साथ होनी चाहिए, ताकि कल को किसी भी किस्म की प्रॉब्लम बच्चों को फेस आए तो वो सबसे पहले आपकी तरफ देखें एज पेरेंट, चाहे मदर हो चाहे फादर हो, रादर देन कि वो बाहर की तरफ देखें. सो दिस इज़ समथिंग वेरी इंपॉर्टेंट, एंड यू नो आई कीप ऑन एम्फसाइजिंग ऑन दिस पॉइंट. जब भी मैं रिलेशनशिप्स की बात करती हूँ तब भी मैं यही कहती हूँ कि पेरेंट्स हैं तो पेरेंट्स को आपस में जो है कम्युनिकेट करना चाहिए, क्योंकि अक्सर जो मिसकम्युनिकेशन होती है, अक्सर जो मिसअंडरस्टैंडिंग होती है कपल्स में, दैट इज़ ड्यू टू लैक ऑफ कम्युनिकेशन. एक मुंह खोलता है तो दूसरे को गुस्सा आना शुरू हो जाता है. सो यू नीड टू यू नो एडॉप्ट सर्टन स्ट्रैटेजीज एज कपल्स टू, ताकि जो है आप एक दूसरे को जो है अच्छे तरीके से यू नो बर्दाश्त कर सकें, देन ही आपके मसले रिजॉल्व होते हैं. अच्छा, देन इसमें एक और जो चीज़ आती है, दैट इज़ कंसिस्टेंट रूटीन्स. अब लाइक आपने कोई स्ट्रैटेजी बना दी है, कोई प्लान बना दिया है, कोई बाउंड्री सेट कर दी है, तो यू हैव टू बी कंसिस्टेंट इन देम. अब इस तरह नहीं है कि भाई अच्छा जी चलो आपने जो है से आपने बाउंड्री सेट कर दी कि भाई 10 बजे के बाद कोई भी मुझे मोबाइल पे ना नजर आए. अब यू नो वैसे कभी कभी चीटे भी आप अप्लाई कर सकते हो, बट देन अगेन इस तरह नहीं होना चाहिए कि भी कज़न्स आए हैं तो भाई 10 बजे का जो आपने टाइम बार सेट किया हुआ है, तो आप कहें कि भी चलो आज तो कज़न्स आए हुए हैं तो आज मैं जो हूँ ना छुट्टी दे देती हूँ. सो यू हैव टू बी कंसिस्टेंट. अगर आपने जो है कज़न्स का वन टाइम कर लिया, अब इट ऑल डिपेंड्स कि कज़न्स जो है कितने फ्रीक्वेंसी से आते हैं. अगर कज़न्स जो है नॉर्मली आते हैं, रेगुलरली आते हैं, तो फिर आपकी जो है वो बाउंड्री तो नहीं रहेगी. सो यू हैव टू बी कंसिस्टेंट इन वॉट एवर रूटीन्स यू आर सेटिंग. अगर आपने ये रूटीन सेट की है कि भी हफ्ते में 2 दिन बाहर से आएगा और बच्चों की पसंद का आएगा, तो देन यू हैव टू बी कंसिस्टेंट. फिर ये नहीं है कि भाई एक दिन जो है घर का बना रहे हैं, एक दिन फाइट से आ रहा है, ऑल्टरनेट डेज पे फिर आपने ये, क्योंकि ये प्रैक्टिस अप्लाई नहीं हो सकती, इससे फिर आदतें भी ख़राब होती हैं, फाइनेंशली तौर पर भी जो है आप बहुत ज़्यादा कंस्ट्रेंट फील करते हैं, और देन डिसिप्लिन भी नहीं होते बच्चे. सो हर चीज़ जो है आउट ऑफ प्लेस चली जाती है. सो अगर आप चाहते हैं, आई एम नॉट गोइंग टू से कि भाई आपने अपनी लाइफ को मशीनरी बनाना है या मशीन लाइफ बनाना है कि अब जो है इस टाइम ये काम करना है, अब इस टाइम ये काम करना है, नो. बट ये है कि देर आर सर्टन रूल्स और सर्टन चीज़ें होती हैं जो आपने फॉलो करनी होती हैं. एज पेरेंट्स भी आप फॉलो करते हैं और बच्चों पर भी वो चीज़ें अप्लाई करते हैं. सो इसी तरीके से आपका जो सिस्टम होता है वो चलता है, एंड दिस इज़ हाउ यू टीच रिस्पॉन्सिबिलिटी. सो रिस्पॉन्सिबिलिटी इट हैज़ टू बी एज अप्रोप्रिएट. अगर जो है 4 साल का बच्चा है तो आप उसमें रिस्पॉन्सिबिलिटी किस तरह इनकलकेट करेंगे. आप उसको यही कह सकते हैं 4 साल के बच्चे को कि अच्छा बेटा जब आप जो है ये खेल खेलो तो आपने अपने सारे टॉयज जो है समेट के जो है बास्केट में डाल देने हैं या कहीं पर जो है ना साइड पर रख देने हैं, जो एज़ पर एज आप जो है जो रिक्वायर होता है आप बच्चों को उनकी एज के मुताबिक ड्यूटीज़ देते हैं. इट्स नॉट डैट कि 4 साल का बच्चा है तो आप 4 साल के बच्चे को कहें कि हाँ भाई अब तुम जो है अपने बिस्तर से निकल आए हो तो अब तुम जो है ना बिस्तर की चादरें तय कर दो. मानने की बात है 4 साल का बच्चा कर सकते चादरें तय नहीं कर सकता, भाई उसका खेलने का टाइम है. अगर आप उसको बस इतना ही कह दो कि भाई आपने अपने जो खेलने की चीज़ें हैं वो जो है समेट के रखनी है, तो वो आपका जो है बच्चा कर देगा. बट डोंट गिव देम टास्क जो कि उनकी एज से बड़े हों. सिमिलरली जो
ग्रोइंग अप बच्चे होते हैं उनको भी आप एज के मुताबिक टास्क देते हैं. अगर आपके बच्चे टीन्स में हैं तो टीन्स में बच्चे जो है बहुत कुछ करते हैं. दे कैन यू नो डू कुकिंग बट देन दैट कुकिंग हैज़ टू बी सुपरवाइज. इस तरह नहीं है कि भाई आप उन्हें कहें हाँ भाई जाओ किचन में चूल्हे खोलो और जो बनाना है बना लो. देन देर आर चिल्ड्रन जो कि काफ़ी फास्ट होते हैं वो ये सब काम कर सकते हैं बट सुपरवाइज कुकिंग इन द किचन इट्स ऑलवेज बेटर क्योंकि इट सेव्स फ्रॉम मैनी यू नो मैनी इंसिडेंट्स जो कि अनसीन फॉर होते हैं. क्योंकि आग की बात है तो जब आग का मामला हो तो बच्चों को आपने सुपरवाइज करना है, उनको अपने एंड पे नहीं छोड़ देना कि हाँ भी आप जो है ना खुद करते रहो. सो दिस इज़ हाउ यू टीच देम रिस्पॉन्सिबिलिटी एंड देन जो उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है दे हैव टू बी अकाउंटेबल फॉर इट. अगर आपने एक चीज़ से मना किया है और उन्होंने वो चीज़ की है तो देन आप उनको बताएं कि आप ये करेंगे. अकाउंटेबिलिटी में क्या है, अकाउंटेबिलिटी में आप ज़्यादा से ज़्यादा उनका स्क्रीन टाइम और कम कर दोगे, आई एम सॉरी, या उनको टैबलेट दोगे या आई एम सॉरी मेरा अभी भी जो है ना गला ठीक नहीं हुआ. सो रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ आप अकाउंटेबिलिटी को भी जो है फोकस करेंगे एंड यू विल टेल देम कि भाई व्हेन यू आर गोइंग टू बी हेल्ड अकाउंटेबल रिस्पॉन्सिबल सो देयर इज गोइंग टू बी एन अकाउंटेबिलिटी एज वेल. अच्छा देन जिस तरह मैंने बात की कि भाई ऑल्टरनेटिव्स आपने देने हैं, ऑल्टरनेटिव्स में यही है ट्राई टू इनकरेज आउटडोर एक्टिविटीज़. आउटडोर एक्टिविटीज़ जितना इनकरेज करेंगे वो वैसे ही अच्छी होगी क्योंकि आप देखें एज पर यू नो माई चाइल्डहुड आई रिमेम्बर आई यूज़ टू प्ले अ लॉट और यानी हमें अपने टाइम में वो जो है ना वो कॉम्प्लेक्स नहीं था कि भाई बाहर जाएंगे बाहर खेलेंगे तो रंग ख़राब हो जाएगा. उफ आई जस्ट डिड एवरीथिंग एंड आई डिड नॉट बॉदर कि भाई रंग ख़राब होता है क्या होता है छोटे लगवाएं. बट ये है कि खेल ढेरों ढेर खेला और मज़ा भी किया. सो वो जो आउटडोर स्पोर्ट्स होते हैं वो फिर इन द लॉन्ग रन व्हेन यू एज इन टाइम तो आप वो चीज़ें आपको आपके सामने आती हैं कि भई सिंस यू वर फिज़िकली एक्टिव इन योर चाइल्डहुड तो अब किस तरीके से जो है एज आपको इफ़ेक्ट कर रही है. बट देन अगर जो है आपकी लाइफ में जो है आउटडोर एक्टिविटी नहीं है, ऑल टाइम आप घर में बंद है, ना घर में सूरज आ रहा है, ना आप जो है हवा ले रहे हैं, ना आपको सनलाइट लग रही है, तो उसमें जो है ओवर टाइम पीरियड बहुत ज़्यादा जो है आपकी जो एज होती है वो इफ़ेक्ट होती है और आप अपनी उम्र से यानी उम्र भी आपकी जो है बहुत ज़्यादा आप बड़े लगने शुरू हो जाते हैं जो भी आपकी एज होती है. सो अगर आपने जो है अपनी एज को बरकरार रखना है एंड यू वांट टू एज विद टाइम एंड यू वांट टू लुक ग्रेसफुल विद टाइम सो दीज आर द थिंग्स जो आपने इनकलकेट करनी है. अलीशा इट्स ओके इफ़ यू आर लेट डजेंट मैटर. उस्मान अयूब थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग एंड वॉचिंग. यूसफ अली सोफी थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग एंड मोहम्मद पारियाल वालेकुम अस्सलाम. Okay, and then there are okay. I'll just read your comments when I go offline. अच्छा, so उसमें जो है outdoor activities it's a must. You need to encourage it. और then again जिस तरीके से और चीज़ें आती हैं again उसमें जो है stress and anxiety भी आ जाती है. जो growing up children होते हैं उनमें जो है stress भी होता है, उनमें anxiety भी होती है. stress उनमें जो है ज़्यादातर वो अपनी स्टडी से रिलेटेड स्ट्रेस लेते हैं. एंग्जाइटी भी उनको जो है टाइम्स होती है. एंग्जाइटी बेसिकली जो है यानी इट्स अ फॉर्म ऑफ स्ट्रेस. आपको कोई चीज़ आपके नफ्सियात पे सवार हो गई है एंड आपको जो है यू वांट टू कंट्रोल इट बट आपको समझ नहीं आ रही. सो देर आर सो मेनी लेवल्स ऑफ एंग्जाइटी. बट ये है कि जब एंग्जाइटी जो है कंट्रोल नहीं किया जाता तो देन इट बिकम्स स्ट्रेसफुल. सो यू नीड टू यू नो सी के भाई रूट कॉज क्या है स्ट्रेस की या एंग्जाइटी की एंड यू हैव टू डील इट अकॉर्डिंगली. और बच्चों में या ग्रोइंग अप चिल्ड्रन में भी आप इसी तरह डील कर सकते हैं. यू हैव टू आस्क देम, यू हैव टू यू नो कम अप विद क्यूज एंड डिफरेंट क्वेश्चंस. ऐसे क्वेश्चंस नहीं जो कि डेरोगेटरी हों या बच्चों के जो है जो कॉन्फिडेंस है उसको शैटर करें या उनको जो है किसी किस्म के एम्बेरसमेंट कॉज करें. सो यू हैव टू आस्क देम वेरी सिंपल क्वेश्चंस. एज पेरेंट्स जब आप ये चीज़ें कर रहे होती हैं तो आपके जहन में चीज़ें आती रहती हैं कि अच्छा भाई बच्चों के साथ इस तरह बात करनी है, बच्चों
मेरा ये बच्चा जो है इतना सेंसिटिव है तो इसको इस लेवल पे जो है जाकर मैंने ट्रीट करना है, या ये वाला बच्चा मेरा जो है ज़्यादा वोकल है इसके साथ मैंने इस तरीके से बात करनी है. सो पेरेंटिंग इट्स अ डिफ़िकल्ट टास्क एंड बट यह है कि अल्लाह मियाँ ने अगर आपको वो टास्क दिया है तो ये सोच समझ ये अल्लाह मियाँ ने इसीलिए दिया है कि आप में वो कैपेबिलिटी है कि आप उसको रिजॉल्व कर सकें और वो प्रॉब्लम्स को डील कर सकें और बच्चों को अच्छे तरीके से ग्रूम भी कर सकें. अच्छा देन इसमें एक और जो चीज़ आ जाती है दैट इज़ यू नीड टू फॉस्टर क्रिएटिविटी. अब जब आप बच्चों को जो है अगर डिजिटल एरा की बात करें मोबाइल से दूर करें पर मोबाइल पे भी बहुत सी चीज़ें हैं जो क्रिएटिवली बच्चे कर सकते हैं, पज़ल गेम्स खेल सकते हैं. इवन वैसे भी आपके बोर्ड गेम्स में भी बहुत सी पज़ल गेम्स होती हैं दैट इज़ ऑल्सो लाइक व्हेन चिल्ड्रन आर प्लेइंग यू नो पज़ल्स तो उनकी जो मेंटल क्रिएटिविटी है वो काफ़ी ज़्यादा फॉस्टर होती है, काफ़ी इम्प्रूव होती है. अगर आर्ट्स करें तो आर्ट्स इज़ अ होल थेरेपी और उसमें भी आप देखेंगे कि बहुत सी आपकी क्रिएटिव एबिलिटीज़ हैं जो थ्रू आर्ट थ्रू डिफरेंट मीडिया जो है आप एक्सप्लोर करे होंगे. सो यू नीड टू फॉस्टर क्रिएटिविटी और क्रिएटिविटी में कुछ भी आ सकता है. अगर किसी बच्चे को व्लॉगिंग पसंद है तो वो व्लॉग्स करे तो उसमें भी उसकी क्रिएटिविटी अपने तरीके से आएगी. बहुत से ऐसे जो है लाइक यू नो व्हेन आई एम ऑन डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स आई एम ऑल्सो सीइंग कि भाई कौन किस तरह व्लॉगिंग कर रहा है या उनके व्लॉग में क्या चीज़ से डिफरेंट है और हाउ एम आई डूइंग व्लॉगिंग, मेरे व्लॉग में क्या चीज़ डिफरेंट है, क्या चीज़ है जो कि लोग देख रहे हैं, किस वीडियो पे ज़्यादा व्यू आ रहे हैं. सो दीज आर ऑल ट्रेंड्स एंड ये जो है आपकी जो क्रिएटिविटी है उसको फॉस्टर करता है व्हेन यू आर यू नो लुकिंग एट डिफरेंट पीपल्स वीडियो और आप उसको स्टडी कर रहे हैं. सो प्लेटफॉर्म्स पे तो यू स्टडी ईच एंड एवरीथिंग. इवन अगर जो है आप स्टडी भी कर रहे हैं तो उसमें भी आप जो स्टडी कर रहे होते हैं ओके दिस इज़ माई व्यू अबाउट दिस टॉपिक और लोगों के क्या व्यूज़ हैं, इज़ इट पॉजिटिव इज़ इट नेगेटिव या किसी के अपने व्यूज़ हैं. सो यू कीप ऑन स्टडिंग. अलीशा यू आर सेइंग व्हेन लिविंग लोनली then also have much stress. Yes, you do have stress. Stress comes in you know many forms and many ways, but then again it does not mean ke bhai aap if you are alone you cannot do things jo ke aapka stress minimize kare. So there are many things which you can do to minimize your stress and you can you know always call your loved ones or family. बेशक वो दूर हैं आप उनसे जो है बात कर लें उससे भी आपका स्ट्रेस लेवल जो है बहुत रिलीज हो जाता है. देन यू कैन यू नो ऑलवेज गो आउट एंड यू नो सी नेचर. लाइक वेन एवर आई एम स्ट्रेसफुल आई नो कि आई कैन गो आउट एंड सी नेचर या आई कैन यू नो पिक अप माय स्केच पैड एंड डू वॉट एवर आई वॉन्ट आई कैन ड्रॉ समथिंग ऑन इट. सो मेरा तो स्ट्रेस लेवल इस तरह कम हो जाता है. देन देर आर सर्टन यू नो सर्टन अदर थिंग्स यू कैन ऑलवेज यू नो लिसन टू द रिसाइटेशन ऑफ होली कुरान. आप जो है जो भी आपका इशू है उससे स्पेसिफिक यू कैन टेक आउट अ दुआ एंड यू कैन लिसन टू इट. देन यू कैन इवन लिसन टू यू नो स्ट्रेस फ्री केल्टिक म्यूजिक. उससे भी आपको बहुत जो है सुकून मिलता है एंड इट हैज़ अ वेरी सूदिंग इफेक्ट. सो देर आर सो मैनी थिंग्स. सो आई वॉन्ट से कि भाई अगर आप इफ़ यू आर अलोन तो यूर यू नो यू कॉन्ट ओवरकम योर स्ट्रेस. सो बींग अलोन डज नॉट मीन कि भाई यू नीड कंपनी. यू आर योर ओन कंपनी. यू जस्ट हैव टू फाइंड वेज हाउ टू इनकॉर्पोरेट दोज थिंग्स इन टू योर लाइफ कि यू फील यू नो यू कैन फील कम्प्लीटेड इन योर सेल्फ रादर दैन लुकिंग आउट फॉर पीपल. अच्छा देन जो है अगेन पेरेंटिंग की एक और जो टिप आ जाती है. आई होप अलीशा आई वॉज एबल टू आंसर योर क्वेश्चन. ओके यू नीड टू यू नो सेट रियलिस्टिक एक्सपेक्टेशंस. आप जो है ना बच्चों बच्चे हों उनके साथ रियलिस्टिक एक्सपेक्टेशन सेट करें. वो रियलिस्टिक क्या है कि भाई दे आर चिल्ड्रन दे माइट कमिट मिस्टेक्स. अब अगर आप उनको जो है इस तरह ट्रीट करना शुरू कर दें कि भाई यू आर अ फुली ग्रोन एडल्ट और आपने जो है ये काम भी करना है आपने ये काम भी करना है. सो दीज आर नॉट रियलिस्टिक एक्सपेक्टेशन. सो हर बच्चे के जो है अपनी लिमिटेशंस होती हैं अपने स्ट्रेंथ्स होती हैं अपनी वीकनेसेस होती हैं. यू नीड टू ट्रीट देम अकॉर्डिंगली. सो अगर आप जो है उनको इस तरीके से नहीं ट्रीट करेंगे एंड देयर इज़ गोइंग टू बी एन अनबैलेंस इन एक्सपेक्टेशंस एंड रियलिटीज़ तो योर चाइल्ड इज़ गोइंग टू सफ़र.
पर्सनालिटी ग्रोथ नहीं होगी, रुक जाएगी, क्योंकि देन ये सारी चीज़ें जो है, यू नो, इट्स अ होल, कि आप जो है अपने बच्चे में जो है ना कमियां जो है डाल रहे होंगे, रादर देन आप उसको अप्रिशिएट करने की वो जो कर रहा है, वो जो कर रही है, रादर देन आप उसको ये कह रहे हैं कि भाई आपने ये भी नहीं किया, आपने ये भी नहीं किया, आपसे ये एक्सपेक्ट मैं कर रहा था या मैं कर रही थी. तो इससे जो है बच्चों की पर्सनैलिटी जो है ना डिफॉर्म्ड हो जाएगी. एंड यू डोंट वॉन्ट टू डिफॉर्म द पर्सनैलिटी ऑफ योर किड्स. यू वॉन्ट देम टू हैव अ कम्प्लीट हार्मोनाइज पर्सनैलिटी, या पॉजिटिव पर्सनैलिटी, या ऐसी पर्सनैलिटी जिससे जो है देख कर लोग मुतासिर हों. ऑब्वियसली यू वॉन्ट बी यू नो टेलिंग योर चिल्ड्रेन के भी आपकी पर्सनैलिटी ऐसी होनी चाहिए कि लोग मुतासिर हों. नो, दिस इज़ समथिंग जो कि आपने खुद जो है देखना है कि भाई आपके बच्चे में की पर्सनैलिटी में कोई ऐसा डिसऑर्डर तो नहीं आ रहा जो कि कल को जो है उसके लिए भी डिस्टर्बिंग हो और जो लोग हैं उनके लिए भी डिस्टर्बिंग हो. सो एज पेरेंट्स यू हैव टू टेक मैनी डिसीजंस, यू हैव टू टेक मैनी स्टेप्स, बट द बेस्ट स्टेप यू कैन टेक इज़ यू नीड टू यू नो लीन बैक व्हेन देयर इज़ टाइम. व्हेन दे आर ग्रोइंग अप एज पेरेंट्स, यू नीड टू लीन बैक एंड यू नीड टू सी व्हाट दे आर थिंकिंग, व्हाट दे आर डूइंग, उनके क्या पैटर्न्स हैं, वो किस तरीके से जो है लाइफ को जो है देख रहे हैं, एक्सपीरियंस कर रहे हैं, उनको क्या इश्यूज़ आ रहे हैं, आप उन इश्यूज़ को किस तरीके से मिनिमाइज कर सकते हैं. सो एज पेरेंट्स यू नीड टू एनालाइज दीज थिंग्स, एंड दिस इज़ द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ एवरी पेरेंट. अगर कोई जो है ये कहे कि जी मेरी बहुत यंग एज में शादी हो गई थी तो मेरे बच्चे हैं पर मुझे समझ नहीं आती कि उनको किस तरह जो है टैकल किया जाए, तो देन गो टू दी लाइक माइंडेड पीपल, नॉट लाइक माइंडेड एक्सपर्ट्स, या ऐसे लोग जो आपके घर में जो है बुज़ुर्ग हों, जाएं जाकर उनके साथ डिस्कस करें, उनके साथ बैठें, देखें कि उन्होंने अपने बच्चों को कैसे पाला, क्या उन्होंने तरीक़ेकार किया. अब इश्यूज़ क्यों ज़्यादा इश्यूज़ आते हैं कि भाई देर वॉज़ अ टाइम वेन फैमिलीज यूज़ टू सिट टुगेदर, चाय पे या लोगों के घर वगैरह जाती थी, एक दूसरे के घर जाती थी, एंड दे यूज़ टू यू नो डिस्कस देयर प्रॉब्लम, सारे बैठ के जो है बात करते थे. अब क्या है, अब इक्की दुक्की फैमिलीज़ हैं, हर फैमिली में एक एक दो दो बच्चे हैं, आपस में कोई इंटरेक्शन नहीं है, फैमिली की इंटरेक्शन नहीं है, कम कम इंटरेक्शन है, जिनके साथ इंटरेक्शन है उनके साथ वैसे ही बैठने को दिल नहीं करता या बात करने को दिल नहीं करता, ये फैमिलीज़ के अंदर ही ये चीज़ें हैं. एंड दीज आर द प्रॉब्लम्स जो क्या आ रहे हैं, पेरेंट्स के पास बच्चों के लिए टाइम नहीं है. बच्चे जब ग्रो अप करते हैं ऑब्वियसली वो ये सब चीज़ें जब देखकर बड़े होते हैं तो उनका भी दिल नहीं करता पेरेंट्स को टाइम देने को. सो देर आर सो मैनी इशूज़. सो एज पेरेंट्स भी इशूज़ हैं, एज चिल्ड्रन भी इशूज़ हैं, बट हेयर आई एम टॉकिंग अबाउट द स्ट्रैटेजीज विच पेरेंट्स कैन अप्लाई इन टू देयर चिल्ड्रंस लाइफ, जिसमें फॉरमोस्ट इज पॉजिटिव री इन्फोर्समेंट, इट इज़ इफेक्टिव कम्युनिकेशन. सो एज लॉन्ग एज पेरेंट्स यू आर हैविंग गुड कम्युनिकेशन विद योर चिल्ड्रन एंड यू हैव अ ट्रस्ट विद योर चिल्ड्रन, और बच्चों को आप में ट्रस्ट है, तो काफ़ी हद तक उनकी जो पर्सनैलिटी है इट्स गोइंग टू बी ऑल राउंडेड. सो ओके, आई एम जस्ट गोइंग टू रीड योर कमेंट, एंड इन द मीन टाइम, येस इन द मीन टाइम आई एम जस्ट गोइंग टू चेक आउट. ओके सो अच्छा जी, आज तो मैंने कहा भी नहीं कि भी अगर आपको आज का टॉपिक पसंद आया, बट थैंक यू सो मच फॉर ऑल दीज इमोजीज, आई कैन सी अ लॉट ऑफ इमोजीज कमिंग माई वे. सो दोज ऑफ यू जिन्होंने जो है अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब टू दैट चैनल, और उसकी जो वीडियोज़ हैं लाइक देम, शेयर देम, और अगर जो है आपने कमेंट्स भी करने होते हैं तो द कमेंट बॉक्स इज़ ऑलवेज ओपन, डू पोर इन योर कमेंट्स, सो आई कैन यू नो ड्यूली रिस्पॉन्ड टू योर कमेंट्स एज वेल. और इधर भी आप जो भी कमेंट्स करते हैं आई डू ट्राई टू रिस्पॉन्ड टू दैम, और सेंड माई इमोजीज ऑन योर कमेंट्स एज वेल. ओके अलीशा, यू आर सेइंग व्हेन पेरेंट्स एक्सपेक्ट 100% रिजल्ट्स इन एग्जाम्स बट अनफॉर्चुनेटली दे आर टेकिंग 80 और अदर, सो देन किड्स नीड टू अप्रिशिएट नॉट एट द क्रिटिसाइज. येस यू आर वेरी राइट. देखें ये अगेन एक अलमिया बन गया है, एंड यू नो वॉट 80% भी ले रहे हैं तो 80% पे भी पेरेंट्स खुश हो जाएं,
कि आपके बच्चा 80% दे रहा है, यू नो डोंट एक्सपेक्ट, दिस इज़ अनरियलिस्टिक एक्सपेक्टेशन कि आप बच्चे से कहें कि 100 में से 100 नंबर लें. 100 में से 100 तो कभी हमने भी नहीं लिए, बट स्टिल लाइफ में कहीं ना कहीं पहुंच गए ना. सो अब जो टाइम आ रहा है, इट्स नॉट अबाउट नंबर्स, इट्स अबाउट द स्किल्स, इट्स अबाउट हाउ इफेक्टिवली यू आर एबल टू अडेप्ट into different circumstances or different you know lifestyles or different work areas. If you don't have this ability, again the ability kahan se aati hai, this ability comes with the training you impart into your children jo aap unme inculcate kar rahe hain. So abhi jo bacche jo zyada tar jo hai suffer kar rahe hain, that is due to lack of training, training proper nahi hai ya training as per जो डिमांड है उस तरीके से नहीं है. बट देन अगेन दैट्स अ टोटली डिफरेंट टॉपिक. सो उस पर मैं जो हूँ उस पर भी बात करूँगी, बट सम अदर टाइम. सो डोंट एक्सपेक्ट फ्रॉम योर यू नो चिल्ड्रन, बच्चों से जो होता है वो करें. अब जिस तरह CIE के रिजल्ट्स आने वाले हैं, तो देर आर मैनी मैनी पेरेंट्स नॉट चिल्ड्रन. चिल्ड्रन तो खैर बेचारे वो तो वैसे ही परेशान बैठे होंगे कि उनके रिजल्ट्स आने वाले हैं, बट देन एज पेरेंट्स देर आर मैनी पेरेंट्स जो कि जो है फोर्स पुट इन करे होंगे कि भाई इतना ग्रेड आना चाहिए, इतने ये स्टार्स आने चाहिए. डोंट डू दिस. आपके जो बच्चे हैं, जो रिजल्ट्स हैं, इवन इफ ग्रेड्स अच्छे नहीं आते तो दे कैन ऑलवेज रिपीट एंड गेट गुड ग्रेड्स. बट आपका जो बच्चा है या आपकी जो बच्ची है, अगर वो ही ना रहें तो आपने इन ग्रेड्स का, इन नंबरों का अचार डालना है. अगर आपका बच्चा जो है फॉर लाइफ मेंटली तौर पे डिफॉर्म हो जाता है, तो आप नंबरों का क्या करेंगे? नंबरों की क्या तख्ती बना कर गले में लटका लेंगे कि हाँ भाई मेरे बच्चे ने इतना जो है स्कोर लिया और देखो आज उसकी ये हालत है. सो डोंट डू दिस विद योर चिल्ड्रन. एज पेरेंट्स यू हैव अ लॉट ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटीज. बच्चों को जो है ना अपनी जो ख्वाहिशात हैं, अपनी जो नाजायज़ एक्सपेक्टेशंस हैं, उसमें कुर्बानी का बकरा ना बनाएं या बकरी ना बनाएं. ठीक है, लेट देम इन्जॉय देयर लाइफ. चाइल्डहुड एक ही दफ़ा आता है, चाइल्डहुड बार बार नहीं आता. वी कैन नॉट रिपीट दिस साइकिल. साइकिल एक ही होती है. यू आर अ चाइल्ड, यू आर अ टॉडलर, यू आर देन यू आर एन एडल्ट, फिर आप बुजुर्ग होते हैं, एंड एट द एंड आप कब्र में जाते हैं. सो दिस इज़ द लाइफ साइकिल. यू कैन नॉट रिवर्स एनी यू नो एनी स्टेज ऑफ दिस. सो बच्चों का जो बचपना है उसको ख़राब ना करें. लेट देम इन्जॉय देयर चाइल्डहुड नो मैटर जितने भी मार्क्स आते हैं. जिनके जो है 100/100 होते हैं, क्या वो जो है PMs बन जाते हैं, या जिनके जो है 100/100 आते हैं, क्या वो जो है बिलियनर्स बन जाते हैं? सो यू नो यू डोंट नो आपका बच्चा कहाँ होगा. ये भी हो सकता है कि आपका बच्चा जो है माइट बी वेरी बैड इन स्टडीज, माइट बी वेरी वेरी नलाइक एज पर योर रिक्वायरमेंट. But you don't know, maybe that child is, you know, ruling the world or the worlds or many countries. Yeah, maybe that person or that child is a business tycoon. You don't know that. So stop having unrealistic expectations. And then aap dekhenge bhi aapka bachcha kis tarah grow karta hai. You know what, when my daughter, she was taking the CIE examinations. So I used to, you know, go with her and I used to sit in the car, yeah. जो एरिया बना होता था मैं उधर बैठ जाती थी. एंड आई यूज़ टू सी देयर वर मेनी पेरेंट्स जो कि जो है ना बच्चों के एग्ज़ाम होते हैं, और एग्ज़ाम से पहले जो है ना दे वर यू नो खाम खा पिन पॉइंट टिच कर जो है ना किए जा रहे हैं, किए जा रहे हैं ये. लाइक देयर वाज मैथ्स पेपर एंड देयर वाज दिस मदर जो बच्चे को जो है ना बार बार जो है ना शी वाज क्रिटिसाइजिंग कि ये इस तरह नहीं करना, ये इस तरह करना है, ये इस तरह करना है. एंड यू नो आई कुड see it on the face of the child, जो nervousness थी. मैथ्स का पेपर तो वैसे ही जो है डिफ़िकल्ट होता है. सो जिनको खैर अच्छा लगता है मैथ्स, उनके लिए तो बहुत ईजी होता है. आई ऑलवेज फाउंड इट डिफ़िकल्ट. सो उस बच्चे को मैं देख रही हूँ, मैं ये सोची कि भाई ये जो इसका जो कॉन्फिडेंस है ना बच्चा कुचा, वो भी जो है ना ये निकाल के जो है ना साइड पे इसने शैटर कर दिया है. इतना जो है इन्होंने क्रिटिसाइज किया. शी प्रॉबेबली शी हर सेल्फ वॉज टीचर ऑफ मैथ्स और वट एवर, या मे बी उनका स्ट्रॉन्ग एरिया था. बट ओवरऑल आई वॉज जस्ट लुकिंग एट दिस कि भाई जब आप एज पेरेंट जो है ज़बरदस्ती अपने बच्चों को पिनलाइज करते हैं, क्रिटिसाइज करते हैं, तो जो उनका जो है बच्चा कुछ कॉन्फिडेंस होता है ना वो भी ख़त्म हो जाता है, एंड दे कैन नॉट परफॉर्म.
And then, you know, to my surprise, there was his teacher who came, and the way, you know, she was explaining to the child, क्योंकि ऑब्वियसली वो बच्चा तो जो है उनके पास पढ़ा हुआ था, उनका जो स्टूडेंट रहा है, एंड शी न्यू एग्जैक्टली हाउ टू डील. सो दैट इज़ वाई आई से कि एज पेरेंट्स, अगर आपको बच्चों को डील करना नहीं आता तो देन गो एंड टॉक विद पीपल जिनको बच्चों के साथ डील करना आता है, चाहे वो उनकी टीचर्स हों, उनके पीयर्स हों, उनके मेंटोर्स हों, या उनके फ्रेंड्स के पेरेंट्स हों, या इवन उनके फ्रेंड्स हों. क्योंकि यू हैव टू सी कि आपके बच्चे के लिए क्या अच्छा है. अगर आपने एट द एंड ऑफ द डे अपने बच्चे का कॉन्फिडेंस शैटर कर देना है अपने बहुत ज़्यादा ममता में या बहुत ज़्यादा जो है केयर शो करने में, तो दैट इज़ गोइंग टू स्पॉइल द चाइल्ड एनी वे. सो यू हैव टू सी दीज थिंग्स. सो अलीशा, आई होप आई वॉज एबल टू आंसर योर क्वेश्चन, एंड दिस इज़ ऑल वॉट आई वॉन्टेड टू डिस्कस फॉर टूडे. और इनशाला टमोरो आई कम लाइव अगेन एंड आई डिस्कस समथिंग एल्स. एंड अगर आप लोगों के कोई टॉपिक्स हैं, इफ़ यू वॉन्ट मी टू डिस्कस दोज टॉपिक्स, यू आर मोर देन वेलकम टू यू नो राइट देम इन द कमेंट बॉक्स. सो आई जस्ट पिक देम, पिक दोज टॉपिक्स रैंडमली एंड आई कैन डिस्कस दोज इन माई लाइव सेशंस. और अगर किसी ने अभी जो है लाइव स्ट्रीम पे आना है, तो यू हैव टू कम एट द टॉप ऑफ माई स्क्रीन, ओनली देन आई विल बी एबल टू टेक यू लाइव ऑन कैमरा. अदरवाइज अगर जो है किसी ने नहीं आना, तो देन लेट्स से गुड बाय एंड सी यू टुमारो. Or till tomorrow, bye bye and take care. Allah Hafiz.